We discussed about the nature of CX bond, but first of all, you like my video and share my video and click on the bell icon. तो चलिए स्टार्ट करते हैं नेचर ऑफ CX। चलिए हम बात करते हैं नेचर ऑफ CX बॉन्ड की। नेचर ऑफ CX बॉन्ड की यदि हम बात करें तो हमारे पास जो अल्काइल हैलाइड्स होते हैं वो हाईली रिएक्टिव नेचर्स के होते हैं। तो कैसे वो हाईली रिएक्टिव नेचर्स के होते हैं तो हम एक CX बॉन्ड के इससे समझ सकते हैं। C हमारा कार्बन होता है और X हमारा कोई भी हेलोजन हो सकता है या हैलाइड्स हो सकता है। ये हेलोजन्स की यदि हम रिएक्टिविटी की बात करें तो आयोडाइड और ब्रोमाइड एंड फिर लास्ट हमारे पास क्लोराइड होता है जो हाईली रिएक्टिव नेचर को या कहीं की रिएक्टिविटी को शो करते हैं। ओके तो आयोडाइड, ब्रोमाइड एंड क्लोराइड ये हमारे हेलोजन्स होते हैं जिनकी रिएक्टिविटी का एक ऑर्डर होता है कि कौन ज्यादा रिएक्टिव होगा। तो आयोडाइड ज्यादा रिएक्टिव होता है, ब्रोमाइड और क्लोराइड क्यों होते हैं हम आपको आगे नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे कि ये रिएक्टिविटी हम कैसे चेक करते हैं कि कौन ज्यादा रिएक्टिव होगा। देन फिर हमारे पास दिया हुआ है कि C हमारा कार्बन एटम है और X हमारा कोई भी हेलोजन हो सकता है जो हमने यहाँ पर राइट किया हुआ है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। देन उसके बाद यदि हम बात करें कि जो हमारा X होता है इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होने से ये कार्बन से सारे इलेक्ट्रॉन अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेता है, जिसकी वजह से यहाँ पर एक डेल नेगेटिव चार्ज डेवलप हो जाता है और कार्बन पर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज डेवलप हो जाता है। ये चार्ज डेवलप होने की वजह से हम CX बॉन्ड के अंदर एक पोलर नेचर डेवलप हो जाता है जो रिस्पॉन्सिबल होता है जो पोलरिटी के लिए। और जो पोलरिटी रिस्पॉन्सिबल होती है हमारी SN1 SN2 एंड न्यूक्लियोफिलिक एलिमिनेशन रिएक्शंस के लिए। पोलरिटी जो रिस्पॉन्सिबल होती है हमारे SN1 SN2 एंड एलिमिनेशन रिएक्शंस के लिए। यदि हम बात करें कि ये अल्काइल हैलाइड रिएक्टिविटी कैसे शो करते हैं, हाईली रिएक्टिव कैसे होते हैं, तो इसके लिए हम देखते हैं कि जो कुछ कंपाउंड्स को आसानी से फॉर्म कर सकता है जैसे एल्कोहल, एमीन्स और साइनाइड। ये एल्कोहल हमारा OH ग्रुप हो सकता है, एमीन्स हमारा NH2 ग्रुप होता है और साइनाइड्स हमारा SN होता है। ये हमारे जो ग्रुप्स होते हैं ये यदि किसी अल्काइल हैलाइड पर रिएक्ट करते हैं, जैसे हमने एक एग्जांपल लिया हुआ नीचे न्यूक्लियोफाइल। ये न्यूक्लियोफाइल्स हमारे OH, एमीन और साइनाइड में से कोई भी हो सकता है। जब ये न्यूक्लियोफाइल इस कार्बन एटम पर अटैक करता है तो ये हेलोजन जो होता है वो आसानी से रिमूव या कहें कि एलिमिनेट हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि यहाँ पर जो हमने OH, NH2 एंड CN लिखिए स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल्स होते हैं हमारे X के रिस्पेक्ट में। तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल जब हमारे कार्बन एटम पर अटैक करते हैं तो ये X हमारा इजीली से बाहर हो जाता है और हमने इस कार्बन की वैलेंस को सेटिस्फाई करने के लिए कुछ ग्रुप्स लगा दिए। ये हमारे क्या होते हैं, कार्बन की वैलेंस को सेटिस्फाई करते हैं। और ये जो न्यूक्लियोफाइल्स हैं ये हमारा OH हो सकते हैं, NH2 हो सकते हैं और साइनाइड हो सकते हैं, जो कि एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल्स होते हैं और हमारे हेलोजन को आसानी से रिमूव करते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि अल्काइल हैलाइड जो होते हैं वो हाईली रिएक्टिव होते हैं। तो इस तरह से आप CX बॉन्ड के नेचर को आसानी से समझ सकते हैं। तो C फॉर कार्बन और X फॉर हमारा हेलोजन, इनके बीच में क्या रिएक्टिविटी होती है। एक और बात जो हम कह सकते हैं कि जो नेचर ऑफ CX बॉन्ड को यदि हम समझते हैं तो यहाँ पर जो कार्बन एटम होता है, ये जो कार्बन एटम है ये sp3 हाइब्रिडाइज्ड होता है। sp3 हाइब्रिडाइज होता है क्योंकि अभी हम जो CX बॉन्ड नेचर को समझ रहे हैं वो अल्काइल हैलाइड के रिस्पेक्ट में समझ रहे हैं। अब हमारे पास हो सकता है कि हमारे पास कोई अल्काइल हैलाइड ना हो, कोई एरीन्स के साथ में X लगा, कोई एरोमेटिक कंपाउंड के साथ X लगा हो, तब वहां पर नेचर जो होता है वो कुछ डिफरेंट शो करता है। तो अल्काइल हैलाइड के रिस्पेक्ट में हमारा जो कार्बन होता है या कार्बन की हम बात करें तो sp3 हाइब्रिडाइज्ड होता है। और इस तरह से हम CX बॉन्ड को नेचर को समझ सकते हैं कि अल्काइल हैलाइड किस तरह से रिएक्टिव नेचर के होते हैं और किस तरह से हम एल्कोहल, एमीन्स कंपाउंड या साइनाइड्स कंपाउंड्स को भी आसानी से फॉर्म कर सकते हैं।